दोस्तों नमस्कार। आप सभी का स्वागत है मनु की रसोई में। और हम अपनी रसोई में बनाएंगे, ये देखिए 1 केजी हमने लिया हुआ है चिकन। और ये हमने 1 केजी के लिए प्याज इतना लिया और ये मसाला है। दोस्तों आज हम बनाएंगे फ्राई चिकन, तो बने रहिए हमारे वीडियो में। ये देखिए हमने लिया पिसा हुआ प्याज है थोड़ा, और हमने कुकर रख दिया है। ये देखिए फ्राई करने के लिए पहले हम अपने चिकन को फ्राई करेंगे अच्छे से, ताकि इसका पानी जो है जल जाए। और कुकर हमारा गर्म हो गया, इसमें हमने ऑयल डाल दिया है। थोड़ा ही डालना है क्योंकि हम इसको फ्राई कर लेंगे। और जब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तभी हम इसमें डालेंगे चिकन को भी हमें अच्छे से भूनना है, ताकि चिकन का पानी निकल जाए बिल्कुल। हमें पानी जलाना नहीं है, चिकन से पानी निकालना है। ये फ्राई चिकन दोस्तों बहुत ही अच्छा बनता है। ये देखिए अभी पानी बिल्कुल नहीं है, और थोड़ी देर बाद ये पानी अपना छोड़ देगा। इसको हम थोड़ी देर ढक देते हैं। ये देखिए कलर भी चेंज होने लगा है, बहुत सुंदर बना है। ये देखो, इसको थोड़ी देर ढक देंगे, फिर ये खोलेंगे तब इसका देखना पानी छूट चुका होगा। लमसम इसको में फ्राई करना है 10 मिनट। 10 मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाएगा और पानी भी अपना छोड़ देगा। ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और हम देखते हैं ढक्कन हटा के। ये देखो कितना ज़्यादा पानी छोड़ा है इसने। जो एक्स्ट्रा चर्बी होती है वो भी पिघल जाती है, और चिकन अपना पानी भी सही से छोड़ देता है दोस्तों। ये देखिए इसको हम चिकन को एक बाउल में निकाल लेते हैं। गरम बहुत है तो सावधानी पूर्वक ही निकालें। एक एक करके पीस निकाल लेनी है, क्योंकि पानी भी हमें इस्तेमाल करना है। आप इस्तेमाल करना चाहें तो कर सकते हैं, ना करना चाहें तो ना करें। नहीं तो पानी भी अच्छा है, पानी ज़रूर इस्तेमाल करें। ये देखिए हमने कुकर रख दिया है, इसमें हम डालेंगे तेल। अब हम मसाला भूनेंगे। इतना तेल काफ़ी है हमारे लिए, क्योंकि हमने उसमें भी तेल डाला है, हमें वो पानी इस्तेमाल करना है। तेल अच्छे से हमारे हो जाएगा तब हम इसमें पहले तड़का लगाएंगे। तेल हमारा हुआ नहीं अभी है। ये देखिए दोस्तों तेल हमारा अच्छे से हो गया है। इसमें हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं। ये हमने तड़के के लिए लिया है 4-5 तेज़पात है, 1 दालचीनी है टुकड़ा। ये देखिए दालचीनी और तेज़पात भी अच्छे से हो गए। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। ये खड़ा प्याज है, थोड़ा इसको फ्राई करेंगे हल्का ब्राउन होने तक। ये तड़के के लिए लिया है। इसको भी हमें अच्छे से ब्राउन करना है, मतलब बहुत अच्छी खुशबू आने लगे एकदम भुने प्याज की। धीमे धीमे पकेगा तो अच्छा कलर आएगा एकदम।
ये देखिए, जब तक हमारा प्याज भून रहा है मसाला तैयार कर लेते हैं। ये हमने कुटा हुआ मसाला लिया है, खड़ा मसाला जो आपको दिखाया था वो हमने कूटा है, पीसा नहीं है इसको। और अब इसी में हम मसाला तैयार करेंगे। ये हल्दी हमने ली है, अपने अनुसार ले सकते हैं कम और ज़्यादा। ये मिर्च है, लाल वाली तीखी मिर्च। ये धनिया 2 चम्मच। अब हम इसी को घोल बना लेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से भीग जाएगा। और हम जब तेल में डालेंगे तो एकदम से जलेगा नहीं, अच्छे से पकेगा। तो अब इसका हम बढ़िया पेस्ट बनाएंगे। जब तक हमारा प्याज हो रहा है तब तक इसको हम पेस्ट बना के रख देंगे। मसाला हमारा अच्छे से फूल जाएगा। ये देखिए, ये देखो प्याज हमारा हो गया है अच्छे से, एकदम ब्राउन ब्राउन, खुशबू भी अच्छी आने लगी है। चला के देख लें, खुशबू से ही पता लग जाता है कि प्याज हमारा तड़का पक चुका है अच्छे से। अब इसमें जो हमने ग्रेवी के लिए प्याज पीसा था वो डाल देंगे। इसको भी हमें भूनना है 2-3 मिनट। ये खाली प्याज है, इसको मिला दें। फिर इसमें हम मिलाएंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। लहसुन इसको 2 मिनट इसको भी भूने, 2-2.5 मिनट, क्योंकि मसाला भुनेगा अच्छे से तभी बनेगा, अच्छी खुशबू आने लगेगी। ये देखिए, हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है 2 चम्मच। इसको भी हम चलाएंगे। जब ये पेस्ट हमारा अच्छे से पक जाएगा तभी हम इसमें मसाला डालेंगे। ये देखिए पेस्ट हमारा पक गया, तेल जो है छोड़ चुका है बिल्कुल। अब आपको दिख रहा होगा तेल इसमें छोड़ दिया है, अब अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें जो मसाला का पेस्ट बनाया था वो पेस्ट हम डाल देंगे। ये देखिए पेस्ट हमारा अच्छे से फूल गया था एकदम। अब इसको भी हम चलाएंगे, इसको भी हम भूनेंगे वही 1-2 मिनट। ये देखिए मसाला हमारा एकदम पक गया है, कलर भी अच्छा सा आ गया है, एकदम सुनहरा। अब इसमें हम अपनी चिकन डाल देंगे। पीस उठा उठा कर डाल दें ताकि पानी जो अच्छे से चिकन में मसाला हमारा भुन जाएगा, तभी हम पानी इसमें ऐड करेंगे। इतना पानी छूटा था, पानी भी हमें इस्तेमाल करना है, पानी फेंके नहीं। ये बहुत विटामिन युक्त पानी होता है। ये देखिए हमने चला दिया था, अब कुछ ऐसा हुआ है हमारा चिकन। अभी हमने पानी नहीं डाला है, देख सकते हैं आप। अब हम वो पानी जो था वो डाल देंगे। अगर आप इस ऊपर से एक्स्ट्रा पानी डालना चाहें तो डालें, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। इतने पानी से ही हमारा चिकन अच्छे से पक के तैयार हो जाएगा। ये देखिए कितना सुंदर कलर आ रहा है, देखने में भी अच्छा लग रहा है। खुशबू तो पूछिए ही मत, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इतना ही पानी हमें चाहिए है। अब हम बंद कर देंगे इसको, 2 सीटी लगाएंगे क्योंकि चिकन हमारा पहले से ही तैयार था।
ये देखिए चिकन हमारा पक गया है। अब हम खोल रहे हैं आपके सामने। ये देखो कितनी भाप आ रही है। कैमरे में बहुत भाप दिख रही होगी आपको। ये देखिए कितना सुंदर है, देखने में भी अच्छा लग रहा है। महक तो बहुत अच्छी आ रही है। आपका हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए पीस गली भी नहीं है बिल्कुल और अच्छे से बनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।